हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे विक्स वेपोरब के बारे में, जो कि आपको पता ही है नॉर्मली बाजार में बिकती है, किस लिए? सर्दी ठीक करने के लिए, ठीक है, कोल्ड एंड कफ सिम्टम्स को लिव करने के लिए। अब हम आगे जानकारी देखते हैं विक्स वेपोरब के बारे में। विक्स वेपोरब में प्राकृतिक तत्व होते हैं जो ठंड के लक्षणों से प्रभावी बहु लक्षण राहत प्रदान करते हैं। जब छाती और गले पर लगाया जाता है तो सामान्य सर्दी से जुड़े गले के मामूली संक्रमण के कारण होने वाली खांसी और सर्दी से राहत मिलती है इसे लगाने के बाद, ठीक है। जैसा कि आपको पता ही है विक्स वेपोरब का, तो ये एक ओटीसी प्रोडक्ट है। अब प्रमुख लाभ देख लेते हैं विक्स वेपोरब के। छाती और गले पर सामान्य सर्दी से जुड़े मामूली गले और ब्रोंकियल जलन के कारण अस्थायी रूप से खांसी से राहत मिलती है। मांसपेशियों और जोड़ों पर अस्थायी रूप से मामूली दर्द और मांसपेशियों और जोड़ों के दर्द को राहत देता है ये विक्स वेपोरब। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।